माशाल्लाह यार, कंडीशन दिखाने दें भाई पहले। इस पे खाली ऊपर की जाली नहीं है, वो लगवा के दे देंगे। ऊपर कोई काम वाम नहीं हुआ है, चीज की वारंटी होगी, कोई बना हुआ नहीं है। सही है। इसकी क्या कह रहे हैं आप? ये मैंने सुबह चलाया था, अभी तक ठंडा पड़ा हुआ है। वाह, बहुत यार। अच्छा, इसकी कंडीशन भाई देख लें, डोर की और सारा। इधर देख लो, ये कॉपर वाला मॉडल है, कोई काम वाम नहीं हुआ इस पर भी। अच्छा, डीप फ्रीजर है डबल में। ये देखो, इस पर भी कंडीशन अंदर की यार। साइडों से भी देख चेक लो, करवाएं। डोर भी देख लो, साइडों पर देख लो, रबड़े देख लो, सब कुछ। ये पेल का, ये पेल का पड़ा हुआ है, कॉपर में गिलास डोर है ग्लास डोर है जी। कंडीशन आप देख लो आपके सामने। यार, ये ग्लास डोर। हाँ, ये भी देख लो, 16 क्यूबिक का, 16 का। ये 15 क्यूबिक है। ये अंदर से देख लो, रबड़े। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है भाई? मेरा नाम अबू हुरैरा अबू हरेरा। जी। हरेरा भाई, माशाल्लाह आपके पास फ्रिज की क्वांटिटी तो काफ़ी पड़ी हुई है, तो कहाँ से शुरू कर रहे हैं आज दिखाने के लिए? यहाँ से शुरू कर लेते, देख लो आप, यहाँ से शुरू कर लेते, देख लो आप। अच्छा, ये फ्रिज पड़ा हुआ है हमारे पास, हायर का। अच्छा, हायर का पड़ा हुआ है, कोई टचिंग वचिंग वाला काम नहीं हुआ है, बिल्कुल जेन्युइन कंडीशन पर है। ये आपको मिल जाएगा फाइनली 31,000 रुपये का। सिर्फ 31,000 जी का। फाइनल। भाई बाहर की कंडीशन चेक कर लें पहले सबसे, फिर अंदर का भी आपको दिखा दी। ये देखें बाहर का, और ये देखें नीचे सब्जियों वाला खाना है जी। ये देखें, ये 31,000 का जी फाइनल। 31,000 का मिल जाएगा फाइनल, 1 महीना हमारी वारंटी होगी। और अगर कोई चैनल के तवस्सुस से आएगा तो कुछ और डिस्काउंट तो होगा? 30,000 रुपये का दे देंगे 30 का। जी फाइनल। गुड हो गया। इसके बाद अगला दिखा दें भाई। एक ये पड़ा हुआ है, ये पेल का, ये पेल का पड़ा हुआ है, कॉपर में गिलास डोर है ग्लास डोर है जी। कंडीशन आप देख लो आपके सामने। गुड हो गया जी माशाल्लाह। अब अंदर से दिखा दें जी। ये देख लो कंडीशन इसकी। कूलिंग देखो यार, चल रहा है यहाँ तक, ठंडक आई होगी। ये देखो, ये मैंने सुबह चलाया था, अभी तक ठंडा पड़ा हुआ है। वाह, बहुत यार। अच्छा, इसकी कंडीशन भाई देख लें, डोर की और सारा कुछ। हाँ, कोई ख़राब नहीं है, कुछ नहीं है। नीचे सब्जी वाला खाना भी देखें। अच्छा, इसकी गारंटी कितनी देंगे आप? 1 महीना आपको चेकिंग वारंटी देंगे, और जेन्युइन की लिख पर रसीद पे देंगे कि कोई बना हुआ नहीं है। अच्छा, तो ये कितने तक मिल जाएगा? ये कस्टमर के लिए 52,000 फाइनल है। आप लोग अभी आए हो तो आपके लिए हो जाएगा 50,000 रुपये। 50,000 जी फाइनल। फाइनल। उसके साथ अगले वाला सर? ये पेल का पड़ा हुआ है, अच्छा, ये औरों के लिए 42,000 रुपये का है। ये भी साफ सुथरा कंडीशन पर है, कोई टचिंग वचिंग वाला काम नहीं हुआ है। माशाल्लाह यार, कंडीशन दिखाने दें भाई पहले। इस पे खाली ऊपर की जाली नहीं है, वो लगवा के दे देंगे। अच्छा, चेकिंग की कितनी वारंटी होती है? चेकिंग की 1 महीना 1 वारंटी महीना जी। माशाल्लाह जी, ये भी प्यारी चीज़ है यार, साफ सुथरा है। और पेल का है, कॉपर में कॉपर में जी। अच्छा, कंप्रेसर की कोई वारंटी होती है? कंप्रेसर जलने की कोई वारंटी नहीं होती है। वो अगर आप डब्बा पैक भी लोगे तो आपको कंप्रेसर की वारंटी नहीं मिलेगी। तो ये कितने का पड़ जाएगा? ये आपको पड़ जाएगा 42,000 रुपये का फाइनल 42? आपके लिए 40,000 फाइनल 40 हो गया जी। गुड हो गया। अच्छा जी, उसके बाद अगले वाला दिखा दें। देखिए हायर का पड़ा हुआ है, ये देख लो। बाहर का जी, बाहर से कंडीशन देखें भाई। काफ़ी सारे दोस्त बोलते हैं कि यार बाहर से कंडीशन दिखाया तो करें, टचिंग हुई होती है, ये होता है वो होता है, तो पहले देखें भाई। कोई टचिंग नहीं है, कुछ नहीं है, साफ सुथरा है। और ये कितने क्यूबिक का है तकरीबन? ये तकरीबन 14 क्यूबिक का होगा। 14 तो आपको 48,000 रुपये का 48,000 जी। का। आप लोग आए हो 46,000 हो जाएंगे फाइनल। अच्छा, 2,000 का डिस्काउंट जी। ठीक है जी। देखिए आगे हायर का पड़ा हुआ है, गिलास डोर में। अच्छा, ये देख लो, माशाल्लाह बेहतरीन है यार, ये ग्लास डोर। हाँ, ये ये भी देख लो। 16 क्यूबिक का, 16 का। ये 15 क्यूबिक है। ये अंदर से देख लो, रबड़े वबड़े देख लो, कंडीशन आप देख लो आपके सामने, बिल्कुल साफ सुथरा कंडीशन है, और कोई माशाल्लाह टचिंग वचिंग वाला काम नहीं हुआ। ये तो बहुत प्यारी चीज़ है यार, साफ सुथरा है भाई। ये देखें भाई, फ्रिज की कंडीशन देखें, जैसे अभी नया लाया है, बिल्कुल साफ सुथरा फ्रिज है। अच्छा, ये कितने का पड़ेगा? ये 58,000 रुपये का है, फाइनल होएगा आपके लिए 56,000 इस टाइम इसकी मार्केट रेट क्या है तकरीबन? मार्केट रेट अगर आप डब्बा पैक लोगे तकरीबन आपको मिलेगा 85-90 हज़ार रुपये का 85-90 जी। डब्बा पैक जब आप आधी लोगे कीमत में तकरीबन जी। दे रहे हैं। कंडीशन साफ है, इसलिए इस कीमत पर दे रहे हैं। तो इसकी भी वही 1 महीना वारंटी है? 1 महीना वारंटी है, चेकिंग वारंटी है, कोई बना हुआ नहीं है। आप भले मैकेनिक से भी चेक करा लो, हमारी 1 महीना वारंटी होगी, और जीनियन की जो है रसीद पर लिख के देंगे वारंटी। और ये इसके ये आगे जो पड़ा है, ये बेडरूम पड़ा हुआ है छोटा कमरे के लिए। बेडरूम का, ये भी कंडीशन देख लो, अभी तक पंजा लगी हुई है, साइडों से देख लो, वाह, कोई टचिंग वचिंग वाला काम नहीं हुआ है। वेरी गुड। ये देखें भाई, इसका सब्जी वाले खाने, एग वाले खाने देख लें आप। तो ये कितने का हो जाएगा ये फाइनल? 42,000 रुपये का है। आप लोग आए फाइनल 39,000 रुपये हो जाएंगे फाइनल। बेडरूम में छोटा साइज है, और जीनियन गैस पर है अभी तक। आगे आगे वाला दिखा एक ये पड़ा हुआ है, दीजिए। पहले वाला दिखा रहे हैं। ये पेल का पड़ा हुआ है। अच्छा, ये इसको थोड़ा हटाओ। एक सेकंड।
ठीक है जी। ये पेल का पड़ा हुआ, ये देख लो। बेहतरीन यार, ये भी साफ सुथरी फुल साइज है। ये फुल साइज है, 18 क्यूबिक का और कॉपर में। साइडों से देख लो, रबड़ों को कोई टचिंग वचिंग नहीं हुआ है। सही है जी। अच्छा ये कितने का पड़ जाएगा? ये आपको मिल जाएगा फाइनल 52,000 रुपये का। 52,000 का? जी। वाह भाई, ये 2023 मॉडल है, रिफ्लेक्शन वाला। वाह भाई वाह। शीशा डोर है इसके अलावा? सारा शीशे अंदर से है, ये देख लो। माशाल्लाह यार, अंदर की कंडीशन रबड़े देख लो, कैसी है? साफ सुथरी बिल्कुल, कोई टचिंग वचिंग वाला काम नहीं हुआ है। और साइडों पर जो है अभी तक पन्नियां लगी हुई है। अच्छा, पन्नी भी लगी हुई? ये आपको फाइनल मिल जाएगा 78,000 रुपये का। 78,000 जी। कुछ डिस्काउंट कर दोगे? 75,000 हो जाएंगे फाइनल। कितने क्यूबिक का है? ये 18 क्यूबिक के फुल साइज और पूरे गिलास डोर है। बाहर से भी गिलास डोर है, अंदर से भी गिलास डोर है। वाह यार वाह, इसकी कंडीशन बेहतरीन है यार। अगर कोई नया ले रहा है तो मैं तो यही मशवरा दूंगा भाई, यही ले जाओ नए से। नया तकरीबन ये होगा 1,35,000 तक होगा। ओए होए, आधी कीमत डबल में दे रहे हैं जी। यार आप तो। एक ये पड़ा हुआ है गिलास डोर वाला पेल का, वाह वो डाउलिस का था, ये पेल का है। माशाल्लाह, क्या कंडीशन अंदर की यार। साइडों से भी डोर देख चेक लो, करवाएं। डोर भी देख लो, साइडों पर देख लो, रबड़े देख लो, सब कुछ, कोई काम वाम नहीं हुआ है। ये चीज यार, ये देखें भाई, साफ सुथरी चीज है। और कहीं पे ना बिल्कुल टचिंग भी, जिसको बोलते हैं ना, जरा सी भी कोई टचिंग नहीं है। तो ये कितने का पड़ेगा? ये आपको फाइनल मिल जाएगा 68 का। 68 का? अभी आप लोग आए हो तो आपके लिए फाइनल हो जाएगी 65 का। 65। चले ये एक ये पड़ा हुआ है वेव्स का कॉपर में, अच्छा, ये देख लो, वाह, वेव्स का है कॉपर में। अच्छा। रबड़े देख लो, साइडों पर कोई काम वाम नहीं हुआ है। चीज की वारंटी होगी, कोई बना हुआ नहीं है। सही है। इसकी क्या कह रहे हैं आप? ये 40,000 रुपए का है, फाइनल 38,000 रुपए हो जाएंगे। 38 का, 2000 इस पे भी डिस्काउंट। जी। ये एक पड़ा हुआ, ये जेन्युइन गैस पर है, अभी तक कंपनी के गैस पर है, वारंटी? ओरिएंट का है, और ये भी कॉपर में। अच्छा, यूज में है लेकिन ओरिजिनल है। ओरिजिनल गैस पर है, कम चला हुआ है। अच्छा, वाह भाई वाह, रबड़े देख लो, साइडों से कोई टचिंग वचिंग नहीं हुआ है। सही है। इसका क्या फाइनल हो ये जाएगा? आपको दे दूंगा फाइनल 40,000 रुपए का। 40,000। एक ये पड़ा हुआ है गिलास डोर में पेल का, अच्छा, ये देख लो, खोल के दिखा रहे हैं सर, आ जाए। ये देख लो, वाह, कंडीशन देख लो आप लोग, रबड़े देख लो, साइडों से सब कुछ, कोई बना हुआ नहीं है, अच्छा। बिल्कुल साफ सुथरे पीस। ये देखें जी, नीचे वाले खाने देख रहे हैं आप, ये थोड़ा बहुत होता है जंग वंग है लेकिन वो साफ हो जाता है, दंग इतने इशू नहीं होते। ठीक है जी, ये देखें। अच्छा, ये फाइनल कितने का दोगे? ये फाइनल आपको दे दूंगा 56,000 रुपये का फाइनल। एक ये पड़ा हुआ, ये देख लो, डॉलर्स भाई। डोलिंस के नए हैं, बिल्कुल कम इस्तेमाल हुआ है और अभी तक पहिया लगी हुई है। रबड़े वबड़े देख लो, साइडों से सब कुछ बना हुआ नहीं है। माशाल्लाह यार, साफ चीज है यार, बिल्कुल ना 0-0 जैसे कह रहे हैं। साइड डोर देख लें भाई आप, साइडों पर देख लो, पहिया लगी हुई है अभी ये तक। वारंटी में है क्या? वारंटी में नहीं है, किसी की मजबूरी होती है वो बेच देते हैं। ओ, ये देखें चीज यार, बिल्कुल ये genuine कलियां है। भी लगी हुई, कलियां भी देख लें। ये सामने दरवाजों पर भी देख लो, यहाँ पर भी लगी हुई है, वाह भाई, ये वाह, देख लो, ये देखें, अभी कली भी पहिया नहीं। लगी हुई है सारी। तो ये कितने का हो जाएगा? ये आपको दे दूंगा फाइनल 53,000 रुपये का। 53,000 का? फाइनल ये 53,000 कितने रुपये। क्यूबिक का है? ये 16 क्यूबिक है, यार बहुत बेहतरीन चीज है यार ये। 16 क्यूबिक के और साफ सुथरा ये पीस है। मार्केट रेट क्या है इसके? मार्केट रेट तकरीबन इसके हो गए 95,000 रुपये। 95,000? जी। आधी कीमत है यार ये। कंडीशन साफ सुथरा है बिल्कुल। ये डिफ्रीजर देख लो, ये कॉपर वाला मॉडल है, कोई काम वाम नहीं हुआ इस पर भी। अच्छा, डीप फ्रीजर है, डबल में है ये। ये देखो, इस पर भी अभी तक यहाँ पर पहिया लगी हुई है। कली लगी हुई है। जी। ठीक है, तो इसकी क्या वारंटी होती है? 1 महीने चेकिंग वारंटी होती है, जेन्युइन की लिख कर वारंटी दो। तो इसके कितने हो जाएंगे? ये आपको फाइनल दे दूंगा 40,000 रुपये का। 40,000? जी। गुड हो गया। एक ये पड़ा हुआ है, ये देख लो। एक सेकंड, हाँ। आवाज इधर आ जाओ। एक सेकंड। अरे एक मिनट। ये हायर का पड़ा हुआ है। अच्छा, ये हायर का है? जी। 16 साइज है, साफ सुथरा कंडीशन है, आपके सामने कंडीशन आप देख लो, अच्छा, बिल्कुल साफ सुथरा पीस है। वाह भाई वाह। रबड़े वबड़े देख लो, साइडों से भी देख लो, बिल्कुल जेन्युइन पीस है। इसके क्या प्राइस है? ये 50,000 रुपये का है, आप लोग आए हो फाइनल हो जाएगी 48,000 रुपये। 40,000, 2,000 और डिस्काउंट। जी। एक ये पड़ा हुआ है, ओरिएंट आ गया जी। ये ओरिएंट का, ये बिल्कुल नया है, ये कम इस्तेमाल हुआ है। ये देखो, अभी तक इस पर पन्नियाँ लगी हुई है और साइडों से भी आप देख लो, कोई काम वाम नहीं हुआ है। वाह भाई वाह, बेहतरीन चीज है। ये कितने का पड़ ये जाएगा? आपको फाइनल दे दूंगा, फाइनल आपको दे दूंगा 45,000 रुपये का। अच्छा, अपनी दुकान का मुकम्मल एड्रेस बता दें। दुकान का मुकम्मल एड्रेस जैक्सन मार्केट, डिफ्रीजर वाली गली, अब्दुल्ला जदून के नाम से शॉप है। अब्दुल्ला जदून? जी, अब्दुल्ला अच्छा, अपना जदून। कॉन्टैक्ट नंबर बता दो जिसपे लोग राब्ता करके आपके पास आए। 0314 13 84 503।
ये मेरा 530 जी 503 503 3 जी, ये मेरा कॉन्टेक्ट नंबर है।